प्रातःकाल जब मैं घूम रहा था और सूर्य का दर्शन कर रहा था, तो ये धान की झुकी डालियों पर मेरा नज़र गया। और इससे मैंने बहुत कुछ सीखा कि जीवन में जब भी आदमी परिपक्व हो जाता है, तो ठीक इसी धान की बाली की पौधों की तरह आदमी झुक जाता है, न कि उद्दंड खड़े रहता है। तो हमारे प्रकृति से भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। बस उसे ध्यान से देखने की ज़रूरत है और मन को एकाग्र करने पे सब कुछ आसानी से पता चल जाता है।